स्वागत है आपको कुशल देव योग वैकल्पिक चिकित्सालय। क्या नाम है आपका? कालो देवी। कहाँ से हैं? गालोवर से। क्या दिक्कत था? श्वास लेने में दिक्कत होता था। कल और आज 2 दिन ट्रीटमेंट चला, 1 घंटे का। कैसा लग रहा है? ठीक लग रहा है। पक्का ठीक लग रहा है ना? हाँ। इसमें कोई दवा को सुई को जब दिया गया नहीं ना? कल आपकी हड्डी को बैठाया गया और कुछ पॉइंट्स कान में और कुछ पॉइंट हाथ में लगाया गया, बस ना? खुश है? थैंक यू।